ये 1 टन का विंडो एसी है जिसकी हम लोग सर्विस के लिए आए थे। एसी की हालत देखो कितनी ख़राब हो चुकी है। इसकी सारी वजह जो है वो है ये है कि इसके ऊपर कबूतर ने अपना घोंसला बना के रखा था। इसके घोंसले को हम लोग नीचे रख दिए एकदम सेफ, ऊपर से उतार के। देखो बार बार कबूतर भी इसका आ रहा था। एसी की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब थी। इसके लिए हम लोग उसको दुकान पे ला के एकदम अच्छे तरीके से सर्विस की और अंदर का जितना भी सारा कचरा था उसको निकाले अच्छे तरीके से। अब एसी एकदम बेहतरीन तरीके से साफ़ हो